तो दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, आपको 1 गिलास ठंडा पानी लेना है और मात्र 1 गिलास पानी लेना है आपको। और उस पानी को आपको धीमी आंच पर गर्म करना है, बॉईल करना है। ध्यान रखना कि पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, घना उबालें नहीं, पानी को थोड़ा ही गर्म करें। उसके बाद उसी पानी में थोड़ा सा जीरा ऐड करना है आपको, लगभग 2 टीस्पून जीरा ऐड कर लेना है उसमें। और उसके बाद आपको 4 से 5 पत्ते तुलसी के ऐड करने हैं, तुलसी के, उसी पानी में, उबलते हुए पानी में। उसके बाद लगभग 6 से 7 आपको क्लोव, इसका मतलब लौंग आपको ऐड करनी है उसमें। और उसके बाद 1 टुकड़ा अदरक का आपको ऐड करना है। बस इतना सिंपल सा प्रोसेस है। इसको सभी को मिक्स करके आपको अच्छी तरह से उबाल लेना है। उसके बाद आपको गुनगुने ही उस जो आपका काढ़ा बना है उसमें थोड़ा सा शहद ऐड करना है, 1 चम्मच। उसके बाद आपको ये थोड़ा गर्म गुनगुना ही इसका सेवन करना है। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही इससे लाभ प्राप्त होगा, बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा आपको। आप ये छोटा सा नुस्खा है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त हो इससे। दोस्तों मैं गारंटी देता हूँ आपको, अगर आपने खांसी जुकाम में इसको 2 बार प्रयोग किया तो ज़रूर